नमस्ते दोस्तों, आज हम सीखेंगे हार्ट साउंड्स S1, S2, S3, S4 और मर्मर्स। ये आवाजें हमारे दिल की धड़कन और वाल्व की गतिविधियों से बनती हैं। तो आइए एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले आता है S1, जिसे लूप साउंड कहते हैं। ये तब सुनाई देता है जब माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व बंद होते हैं। ये आवाज छाती के निचले हिस्से यानी एपेक्स पर सबसे साफ सुनाई देती है। यानी S1 हमें बताता है कि दिल ने पंप करना शुरू किया है। अब आता है S2, जिसे डब साउंड कहते हैं। ये तब बनता है जब एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व बंद होते हैं। ये आवाज दिल के ऊपरी हिस्से यानी बेस पर ज्यादा सुनाई देती है। S2 यह दर्शाता है कि दिल ने पंपिंग का एक चक्र पूरा कर लिया है। अगर दिल की धड़कन में तीसरी आवाज S3 सुनाई दे तो यह आमतौर पर यंग एज या बच्चों में नॉर्मल हो सकती है। लेकिन बड़े लोगों में इसका मतलब होता है कि दिल में अतिरिक्त खून भर रहा है, यानी दिल पर ज्यादा बोझ है। इसको अक्सर गैलप रिदमा कहा जाता है। अब आती है S4 साउंड। यह आवाज तब बनती है जब दिल के वेंट्रिकल्स कड़े हो जाते हैं और खून अंदर जाने में मुश्किल होती है। यह अक्सर हाई ब्लड प्रेशर या हार्ट डिजीज में सुनाई देती है। S4 हमें चेतावनी देती है कि दिल की मांसपेशियां तनाव में हैं। कभी कभी हमें दिल में फू जैसी आवाज सुनाई देती है, जिसे मरमर कहते हैं। यह तब होता है जब खून वाल्व से सही तरह से नहीं गुजरता, यानी वाल्व लीकेज या वाल्व के संकरे होने की वजह से। मर्मर्स का पता लगाना जरूरी है, क्योंकि ये दिल की बीमारी का संकेत हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे हार्ट साउंड्स S1, लूप, S2, डब, S3 और S4 की अतिरिक्त आवाजें और मर्मर्स। अगर इन्हें सही तरह से पहचाना जाए तो हम दिल की बीमारियों का समय रहते पता लगा सकते हैं। धन्यवाद। यह अक्सर हाई ब्लड प्रेशर या हार्ट डिजीज में सुनाई देती है। S4 हमें चेतावनी देती है कि दिल की मांसपेशियां तनाव में हैं। कभी कभी हमें दिल में फू जैसी आवाज सुनाई देती है, जिसे मरमर कहते हैं। यह तब होता है जब खून वाल्व से सही तरह से नहीं गुजरता, यानी वाल्व लीकेज या वाल्व के संकरे होने की वजह से। मर्मर्स का पता लगाना जरूरी है, क्योंकि ये दिल की बीमारी का संकेत हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे हार्ट साउंड्स S1, लूप, S2, डब, S3 और S4 की अतिरिक्त आवाजें और मर्मर्स। अगर इन्हें सही तरह से पहचाना जाए तो हम दिल की बीमारियों का समय रहते पता लगा सकते हैं। धन्यवाद। और खून अंदर जाने में मुश्किल होती है। यह अक्सर हाई ब्लड प्रेशर या हार्ट डिजीज में सुनाई देती है। S4 हमें चेतावनी देती है कि दिल की मांसपेशियां तनाव में हैं। कभी कभी हमें दिल में फू जैसी आवाज सुनाई देती है, जिसे मरमर कहते हैं। यह तब होता है जब खून वाल्व से सही तरह से नहीं गुजरता, यानी वाल्व लीकेज या वाल्व के संकरे होने की वजह से। मर्मर्स का पता लगाना जरूरी है, क्योंकि ये दिल की बीमारी का संकेत हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे हार्ट साउंड्स S1, लूप, S2, डब, S3 और S4 की अतिरिक्त आवाजें और मर्मर्स। अगर इन्हें सही तरह से पहचाना जाए तो हम दिल की बीमारियों का समय रहते पता लगा सकते हैं। धन्यवाद।